अगर कोई पर्सन थोड़ा सा भी भागे और थोड़ा सा ही पर भागने पर सांस फूलना ऐसे पर्सन की स्टार्ट हो जाए, तो ऐसे में आपने एक्यूप्रेशर का पॉइंट LU1 यहाँ पर, और यहाँ पर आता है B13 पॉइंट यानी कि यूरिनरी ब्लैडर 13 पॉइंट। यहाँ पर हमने एनर्जीज़ को टोनिफाई करके वाइट मैग्नेट लगाना है, लेफ्ट हैंड में भी और राइट हैंड में भी। तो जो थोड़ा सा भी भागने पर जो सांस फूलने की समस्या है वो इससे सॉल्व हो जाएगी।